सब कुछ बताया जाए तो अच्छा रहेगा, अब कुछ न छुपाया जाए तो अच्छा रहेगा। अदालत सजी है तेरे महल्ले में तो कोई गिला नहीं, गवाह मेरे महल्ले से भी बुलाए जाएं तो अच्छा रहेगा। मुझ पे तोहमतें लगी हैं तेरी गली से गुजरने की, मुझ पे तोहमतें लगी हैं तेरी गली से गुजरने की। रास्ता बाजार जाने का तेरा भी बताया जाए तो अच्छा रहेगा।